तो फ्रेंड मैंने यहाँ पे असेंबल कर लिया है। ये मेन यूनिट हो गया है अपना, और नीचे कंप्रेशर है। ठीक है, इसके कनेक्शन भी मैंने दे दिए। अभी कंप्रेशर को देखेंगे तो यहाँ पे जो है मैंने इसके ऊपर बेस के ऊपर रख लिया है इसको, और इसके पीछे से मैंने कनेक्शन भी कर दिए हैं। इसका जो ब्लैक वाला पाइप है, ब्लैक एयर हॉस पाइप है, इसको ड्रेन वाल्व से निकाल के और इसमें पावर केबल इनपुट करके हम सीधे ऊपर देते थे कनेक्शन। ये बेस के साथ ये पिलर है, ये मेन ट्रॉली है इसकी, और ये एक सेफ्टी वॉल्व भी लगा हुआ है इस साइड। ओवर प्रेशर होता है तो वो रिलीज़ हो जाता है। इसके बाद हम इसके ऊपर में देखेंगे, सामने से देखते हैं तो ये एक गेज लगी है कि कितना आपका जा रहा है एयर में, जो कितना आ रहा है प्रेशर, और एक ये इंडिकेटर दिया हुआ है। ठीक है जी। इसके ऊपर हम देखेंगे तो हमने यहाँ ह्यूमिडिफायर भी लगा रखा है। अभी ये मेन यूनिट है। मेन यूनिट को करते हैं स्टार्ट। एक बार बैक साइड में हम आप देखेंगे तो ये बैक साइड में ये पावर केबल का इनपुट हो गया है, और ये एयर की हॉस जो नीचे से आई है कंप्रेसर से वो है। ये ऑक्सीजन की हाई प्रेशर वाइट वाली जो ट्यूब है ये ऑक्सीजन की है, जो सेंट्रल पाइपलाइन में लगाएंगे या उसमें लगाएंगे। ब्लैक वाली जो है ये एयर की है, जो नीचे कंप्रेसर है। ये ऑन ऑफ स्विच है। ये डस्ट फिल्टर हो गया ब्लैक कलर का, इसमें बैटरी वॉश हो गया ये आपका। ये ऑन ऑफ स्विच है। यहाँ से इसको ऑन करते हैं। अभी फ्रंट पे हम देखेंगे तो इस तरीके का व्यू हमें दिखाई देगा। अभी लोड हो रहा है। लोड होके ये यूनिट आ जाएगा इंटरफेस में पूछेगा ये आपको न्यू पेशेंट है ओल्ड पेशेंट, तो न्यू पेशेंट है, सिलेक्ट करके ओके करेंगे या हम उसी पे रहने देंगे। जैसा भी आपको करना है कर सकते हैं। राइट हैंड में एक नॉब भी लग रही है, ये रोटेशन नॉब है, और क्लिक भी इसी से करेंगे। न्यू पेशेंट पे हमने ओके कर लिया है अभी। इसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन हमें दिखाई पड़ते हैं। की भी है और जो है स्टैंड बाई मोड भी है। कोई भी काम करने से पहले हमें स्टैंड बाई मोड करना होगा। इसके बाद हम ये स्टैंड बाई करने के बाद हमें वेंटिलेशन मोड पे जाना है। जो भी हमें सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करेंगे। यहाँ से हमने अभी इसको स्टार्ट कर दिया है, ये वेंटिलेशन मोड पे चल रहा है। अभी हम इसका अगर वॉल्यूम बढ़ाते हैं अभी तो ये हैवी वॉल्यूम हो जाएगा। अभी 280 के आसपास है। अभी हम इसको वॉल्यूम बढ़ा देंगे, टाइटल वॉल्यूम इसकी हम बढ़ा देंगे। तो अभी इसका क्या है, ये आपको इंडिकेटर भी लो गैस सप्लाई दिखा रहा है। इसमें ऑक्सीजन नहीं है इसलिए लो गैस सप्लाई दिखा रहा है। इसको हम एयर से ही चला रहे हैं। अभी मैंने इसकी टाइटल वॉल्यूम बढ़ा दी है। ये इंस्पिरेशन फेज है, ये एक्सपिरेशन फेज है। ये दोनों चीज़ें आपको दिख रही हैं। इसमें साइड में ये निप्पल्स ही है, वो नेबुलाइजर की है। सैम्पलिंग लाइन भी लगी हुई है। ये एक्सपिरेशन वाल्व जो है इसको हम ओपन भी रोटेट करके ओपन कर लेते हैं इजीली, जब हमें क्लीनिंग करनी होती है। नहीं तो इसको इस तरीके से हम लॉक ही कर देंगे। इसको थोड़ा सा टाइट हो रहा है, इसको लॉक कर दिया मैंने, और फिर से कैप लगा दी दूसरे हॉस की। ये क्लोज सर्किट है। ये टाइटल वॉल्यूम हम यहाँ से बढ़ा लेंगे और सिलेक्ट कर देंगे। जितनी हमें चाहिए उतनी बढ़ा सकते हैं। ये 50 to 1500 तक है। ये भी आप देख रहे होंगे लूप में चल रही है। साइड में बेंट आर्म लगी हुई है, इस पर हमने रीब्रीदिंग बैग लगा दिया है क्लोज सर्किट पे, तो ये इनहेल एक्सहेल हो रहा है। साथ में ये वाटर, इस सर्किट में वाटर ट्रैप भी लगे हैं, कभी अगर पानी वगैरह आता है तो इसमें हो जाता है। ये ह्यूमिडिफायर चैम्बर है, ह्यूमिडिफिकेशन है इसमें। ये टेम्परेचर सेंसर है जो कि टेम्परेचर लगाते हैं। इसका कनेक्शन हम इंस्पिरेशन फेज से करते हैं और आउटपुट दूसरे पोर्ट से ले लेते हैं। इसमें पानी डालने के लिए ये IB सेट लगा रखा है। IB सेट हम NS में लगा देंगे तो ऑटोमेटिक जितना इसको नीड होगी ले लेगा और रुक जाएगा। अभी ये स्टैंड बाई मोड पे क्लिक करेंगे तो ये स्टैंड बाई पे चला गया, वेंटिलेशन हो रहा था। साइड में आप देखेंगे तो साइलेंस का भी बटन है, इंस्पिरेशन होल्ड है, एक्सपिरेशन होल्ड है। ये इसकी टाइमिंग होती है मैक्सिमम 15 सेकंड की, तो ये आप कर सकते हैं। साथ में ही इसके जो है काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे यहाँ पे देखने के लिए। और यहीं पे जब हम स्क्रीन पे जाते हैं तो मॉनिटर मोड भी आता है और वेंटिलेशन मोड भी आते हैं। वेंटिलेशन मोड जो है तो BCB, PCB इस तरीके के काफ़ी सारे मोड्स हैं। इन मोडों में हम वर्क कर सकते हैं। SI-MB भी है, और एक मॉनिटर मोड है जो कि हमने जो सेटिंग कर रखी है उसके अकॉर्डिंग हमें दिखाई पड़ता है। इसमें ऑक्सीजन का कैलिब्रेशन है, ऑक्सीजन कैलिब्रेट भी कर देते हैं। 21% का है और ये 100% का है।
मेन चीज़ इसमें क्या है, ये जो है स्टैंड बाई करके ही हम किसी चीज़ को फिर से रिएक्टिव करते हैं हम, ठीक है जी। तो इस तरीके का ये व्यू यहाँ पे दिख रहा है। अगर हम इसमें वेंटी मोड की बात करें तो इसमें BC भी है, PC भी है, PS भी है, SIMD भी है, और जो है स्पॉन्टेनियस भी है, CPAP भी है, बैकअप अपनिया वेंटिलेशन भी है, APR भी है, और बाईपैप है ऑप्शनल में। टाइडल वॉल्यूम मैंने आपको बताया ही है, इसका 50 से 1500 ml है। ब्रीथ रेट अगर देखेंगे तो 1 प्रोपोर्शनल 100 ब्रीथ पर मिनट है। तो इस तरीके से इसके सारे फंक्शन हैं। FiO2 21% 100% है, जो आपको करना है वो कर सकते हैं। अच्छा, इसके अलार्म की भी वैल्यू 0 प्रोपोर्शनल 99 लीटर पर मिनट पे है। अगर हम इसकी पावर कंजप्शन देखें तो ये मिनिमम 110 प्रोपोर्शनल 240 वोल्ट AC पे वर्क करता है। इस तरीके से इसका है। ये फ्रीज भी कर सकते हैं हम, किसी ग्राफ को अगर हमें फ्रीज करना है तो फ्रीज भी कर सकते हैं। इसके बाद इसमें हम पीप हमारी 0 से 50 सेंटीमीटर और साइज देखें तो 10.4 इंच TFT कलर होता है डिस्प्ले का, और ये टच स्क्रीन भी है। PV लूप और VF लूप, ये 3 लूपें भी हैं इसमें। इनबिल्ट बैटरी है, ऑटोमेटिक नेबुलाइजर मोड भी है, ये CE सर्टिफिकेट है। बैकअप अपनिया वेंटिलेशन भी है इसमें। इस टाइप के इसमें फंक्शंस हैं, ठीक है। इसमें 3 लूप मिल जाएंगे आपको। प्रेशर सपोर्ट में मिल जाएगी, वॉल्यूम कंट्रोल में मिल जाएगी, APRV में भी मिल जाएगी आपको, SIMB में भी मिल जाएगी। इस टाइप से ये दिख जाता है। अच्छा, इसका एक्सपिरेशन वाल्व को क्लीन करने के लिए सिंपल सा है। उसको रोटेट को नॉब हम करेंगे, रोटेट नॉब करके ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद हम एक्सपिरेशन वाल्व को क्लीन कर देंगे। क्लीन करके दोबारा से इंसर्ट करेंगे। इसमें एक एक्स्ट्रा वाल्व भी दिया जाता है। और ह्यूमिडिफायर है, ह्यूमिडिफायर को अपना सिलेक्ट कर लेंगे। एक पोर्ट पे हम वो लगा देंगे अपना टेम्परेचर सेंसर, और दूसरे पोर्ट से इंस्पिरेशन फेज में ले जाएंगे। ये जैसा कि हमने इस पर मॉनिटर मोड खोल रखा है, मॉनिटर मोड भी खुल जाता है, और ये वेंटिलेशन भी मोड खुल जाता है। टोटल इसको जो है यही है सब कुछ। इसमें सिंपल सा है अपना, कभी भी रफ़ एंड टफ यूज कर सकते हैं। स्टैंड बाई करना है और वेंटिलेशन करना है। तो ये कंप्रेशर बेस्ड मशीन है, ठीक है जी। थैंक यू। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इसके एसेसरीज के विषय में बताता हूँ। ये कंप्रेसर का पाइप हो गया, इसको एयर की लाइन बोलता हूँ, एयर पाइप लाइन। मैं अभी नीचे रखता जा रहा हूँ। ये टेस्ट लंग हो गया अपना, इससे भी चेक कर लेते हैं। ये क्लोज सर्किट हो गया, और इसमें एक मास्क है जो मैंने लगाया हुआ था अभी वेंटी में, आपको वीडियो में दिखाया। उसमें रीब्रीदिंग बैग भी है। और ये अपना हो गया ह्यूमिडिफायर चैम्बर। इसमें जो ये 2 हैं, ये नेजल कैनुला है बच्चों के लिए। एक ये चाइल्ड का सर्किट है, एक और है। ये 2 चाइल्ड सर्किट हैं। ऑक्सीजन हाई प्रेशर ट्यूब है जो कि वेंटी में जाती है सेंटर पाइपलाइन से या सिलेंडर से। ये मास्क है हमारे पास अलग अलग साइज के। नेबुलाइजर किट हो गई। एक ये अडेप्टर हो गया पावर केबल का। एक ये अडेप्टर हॉर्स का हो गया। नेबुलाइजर सर्किट के लिए HME फिल्टर हो गया। कुछ बच्चों के भी ये मास्क हैं अलग अलग साइज के। एक HME फिल्टर एडल्ट के लिए हो गया। एक ये अपना हो गया ऑक्सीजन के लिए वाटर ड्रेन वाल्व। एक ये अडेप्टर हो गया। पेशेंट आर्म होगी। ये अपना हीटेड ह्यूमिडिफायर हो गया। इसमें आप देखेंगे तो एक्सपिरेशन वाल्व का डायाफ्राम है और 2 फ्यूज हैं। यूजर मैनुअल भी इसी में है। ये